नमस्कार दोस्तों, ये जिब्रोनिक कंपनी का होम थिएटर हो गया, जिसमें इसमें जो है कंपन टाइप का जो है साउंड सिर्फ निकल रहा है। इसमें ऑडियो जो साउंड निकलता है वो ऑडियो टाइप का नहीं निकल रहा है, कंपन टाइप का सिर्फ वाइब्रेशन कर रहा है। तो इसको हम कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे। ये देखिए, हम बता देते हैं कि इसको जब प्लग को लाइट में लगाया जा रहा था किस टाइप का साउंड दे रहा है। ये देख सकते हैं कि किस टाइप का साउंड दे रहा है, जो कि जैसे ही प्लग में लगाने के बाद में ये प्रॉपर वॉल्यूम का भी इसमें जो है वॉल्यूम का भी कोई असर नहीं पड़ रहा है। इसमें जो है साउंड पूरे वाइब्रेशन यानी कि कंपन की तरह दे रहा है। तो हम इस वीडियो क्या करते हैं, इसको कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो ठीक है दोस्तों, तो इसको क्या किया है, पहले से ही हमने खोले रखा है कि इससे क्या होगा, मेरा वीडियो क्या होगा, शॉर्ट होगा। इसको पहले से ही खोले रखा हूँ, स्क्रू सारे को ये देख सकते हैं। देखते हैं आखिर में ये होम थिएटर में क्या प्रॉब्लम है। तो इसमें देखते हैं, ये देख सकते हैं इसमें किट है। इसमें ये देख सकते हैं कि इसमें एक क्या है, कैपेसिटर जो है जल गया हुआ है, यानी कि उड़ गया हुआ है। इसमें ये देख सकते हैं एक 12 सा इतना, ये जो है कितना है, ये 2200 UF 25 वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है। ये जलने के कारण ही शायद ऐसा प्रॉब्लम आ चुका है। देखिए, यही कैपेसिटर जो है इस जगह से निकल गया है। इसमें ये है, और ये आपको दिखला देते हैं कितने पावर का है। यहाँ देख सकते हैं 2200 UF का है, 25 वोल्ट है। नहीं, इसमें नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन इसी साइज का एक और कैपेसिटर है, उसमें दिखा दे रहे हैं। यहाँ देखिए, ये देखिए 2200 UF 25 वोल्ट का है। तो इसमें एक तरफ निगेटिव होता है, एक तरफ पॉजिटिव होता है। तो 2200 UF का है और कितना है, 25 वोल्ट का है। तो इसमें जो निगेटिव इस तरफ दिया हुआ है, इस तरफ ये निगेटिव सिरा हो गया, ये पॉजिटिव। तो इसमें ट्रांसफार्मर से ट्रिपल फेस निकले हुए। तो यानी कि इसमें वोल्टेज कितना बनाते हैं वो भी माप कर दिखाएंगे आपको। तो इसमें जो है एक जो होता है कैपेसिटर, एक निगेटिव की तरफ लगा रहता है, एक पॉजिटिव की तरफ लगा रहता है। ये जैसे मान के चलिए निगेटिव इस सिरा में है, इस सिरा में है, और पॉजिटिव इस सिरा में, इस साइड। तो यहाँ जो हम करेंगे, ये पॉजिटिव वाले में हम इस कैपेसिटर को निगेटिव लगाएंगे और निगेटिव वाले में पॉजिटिव लगाएंगे, क्योंकि इसमें तो मालूम नहीं चलेगा, क्योंकि ये तो कैपेसिटर निकल चुका है, ऐसे रहता है। इसमें तो मालूम चल जाता है किधर निगेटिव लगाना है और किधर पॉजिटिव लगाना है। तो हम क्या लेंगे, इसमें एक लेंगे 1000 UF 35 वोल्ट का कैपेसिटर। इससे भी क्या होगा, साउंड बंद हो सकती है। यहाँ देख सकते हैं 1000 UF 35 वोल्ट। हम इसको एडजस्टिंग करेंगे। यहाँ देखिए, इधर प्लस है, ये प्लस वाला सिरा हो गया, ये देख सकते हैं, ये प्लस वाला सिरा हो गया। तो हम इसमें क्या करेंगे, इस कैपेसिटर का माइनस वाला लगाएंगे इसमें।
नहीं तो क्या हो सकता है, अगर क्या करेंगे जिस टाइप से ये है इस टाइप से ये लगा देंगे तो ये क्या ब्लास्ट कर सकता है, क्योंकि ये कैपेसिटर उल्टा हो जाएगा। तो इसमें डायोड जो दे रहा है कि माइनस में प्लस, प्लस में माइनस दे रहा है, तो इसमें क्या करेंगे हम सोल्ड करेंगे और सोल्ड करके देखते हैं कि आखिर मेरा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। ये देखिए फिर से एक बार साउंड लगाकर दिखा दे रहे हैं, क्योंकि एक बार और साउंड चेक कर देते हैं। देखिए वही साउंड, अभी तक वही साउंड है। इसको या तो क्या करते हैं टच करके देख सकते हैं ये साउंड बंद हो रहा है। देखिए इसी कैपेसिटर से साउंड बंद हो जा रहा है। देखते हैं इसको एडजस्टिंग करके और इसको बजा कर देखते हैं। ये देख सकते हैं यही कैपेसिटर निकाले हैं और इसको लगाएंगे। इसमें जो निगेटिव तरफ है उसमें पॉजिटिव लगाएंगे। ये हो गया पॉजिटिव सिरा और ये जिधर से माइनस की तरफ दिया हुआ रहता है इसको नेगेटिव सिरा कहते हैं। इसमें वायर से भी पहचाना जाता है, जो लंबे होते हैं वो पॉजिटिव होते हैं, ये छोटे वाले निगेटिव होते हैं। तो इसके लिए तो अब देखते हैं इसको लगाकर।
ये देख सकते हैं अच्छे तरीके से सोल्ड कर दिए हैं। यहाँ इसमें शॉर्ट नहीं करना चाहिए। इस वायर को काट देंगे यहाँ से, लंबे लंबे जो वायर है। यहाँ देख सकते हैं अच्छे तरीके से सोल्ड कर दिया है। इधर देख सकते हैं कि इसमें इधर प्लस है तो इसमें क्या किए, माइनस कर दिए। ये जो है इसका ये प्लस वाले जा रहे हैं वायर, ये जम्फर के माध्यम से जुड़ा हुआ है। यहाँ देख सकते हैं ये आते हुए, तो इसमें क्या कर दिए, माइनस लगा दिए। अब इसको क्या करते हैं, देखते हैं लगाकर ये साउंड आ रहे हैं कि नहीं। अब देख सकते हैं पूरा साउंड बंद हो चुका है। इसमें सॉन्ग बजाकर देखते हैं कि आखिर में ये साउंड दे रहे हैं कि नहीं प्रॉपर तरीके से। ये देखिए साउंड दे रहे हैं। बजा दूंगा जब भी आ जाते, गाना बजा दूंगा जब भी आ जाते, गाना बजा दूं, गाना बजा दूं, गाना बजा दूं। इस तरीके से क्या कर सकते हैं, खुद से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। यही कैपेसिटर था जिसके कारण साउंड जो है वाइब्रेशन करने लगे थे। यहाँ देख सकते हैं 2200 यूएफ था 25 वोल्ट का। तो हमने क्या किया है, ये 1000 यूएफ का लगा दिया है। यहाँ देख सकते हैं 1000 यूएफ 35 वोल्ट का भी लगा दिया, तो ये चलेगा, ये प्रॉब्लम नहीं करेगा। इस तरीके से थोड़ा मोड़ा फॉल्ट क्या कर सकते हैं, खुद से ठीक कर सकते हैं। इसको प्रॉपर तरीके से फिर कस देते हैं।
इस तरीके से क्या कर सकते हैं, अपने होम थिएटर को खुद से भी रिपेयर कर सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत सारे मेहनत भी लगते हैं। इसलिए प्लीज़ एक लाइक और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, अगले मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।